The most valuable and artistic materials in the history of man are treasured up in India. It is the cradle of human race, the birthplace of human speech. India is the mother of history and grandmother of legends, and the great grandmother of traditions. Therefore, Andhra Association English School welcomes you all wholeheartedly in the grandiose celebration of 73rd Republic Day. राइट हैंड लगा दीजिए। The Vice President, Andhra Association, Sri K. Srinivas Rao, sir. I wish you all a very happy Republic Day. A very good morning to the President, General Secretary, VPs, Principal, Headmaster, all the committee members, Vice Principal, and all the teachers present here. All of us have gathered with great joy and immense exultation. I feel privileged to extend my warm welcome to all present here for 73rd Republic Day celebration. Oh, it is such a warm and fresh start of the day with the beautiful tricolor. Republic means the supreme power of the people living in the country, and the only public has the right to elect this representative as a political leader to lead the country in the right direction. Isi jagah, isi din, to hua tha ye elan, andhere haar gaye, zindabad Hindustan. After uncountable sacrifices, our freedom fighters, we got independence on 15th August 1947. And because of it only, we can gather and speak freely today. We owe a great thanks to all the freedom fighters. Salute to the nation. Happy Republic Day. K. Srinivas Rao, sir. It is that I request our principal sir to please come up to the stage for the welcome address. Respected Chief Guest of the Day, Vice President of Andhra Association, Mr. K. Srinivas Rao. General Secretary, Vice President, Joint Secretaries, Treasurer, Assistant Treasurer, and all Executive Committee members of Andhra Association. Headmaster, Vice Principal,
and my dear teachers of English school and Hindi school, as well as the staffs and sub-staffs of this association. A warm good morning to all of you. We all have gathered here to celebrate our 73rd Republic Day of our nation with a strong feeling of patriotism. I would like to welcome you all for this on the occasion of Republic Day, and at the same time I'm wishing you all a very very happy Republic Day. And the smiling faces in the chilling morning represent your patriotism and respect for the nation. Republic Day is celebrated on 26th January of every year. On this day in the year 1950, the Constitution of India came into force. And we know, as an Indian, the Constitution of India was written by Dr. B.R. Ambedkar, and it is one of the largest constitution in the whole world. At the same time, Republic and Constitution, two words for the day. Just now, my teacher made my task to be very easy because I stand here to welcome you all on this occasion of Republic Day. But at the same time, Republic gives us the authority to elect our leaders like Prime Minister, President, Prime Ministers and others. And Constitution gives us the equal power, equal rights, like freedom of speech, etc. What in the past 73 years, what happened? What we have seen and what is going on? So we have to think for ourselves as an Indian, where we are and where we have to, and what we are doing for the nation and what we can do for the nation. But in this past 73 years, our country has developed a lot and countable one of the powerful countries. But at the same time, few weaknesses are there, problems are there, like corruption, unemployment, poverty, etc. So as a teacher, because we are the teachers, what we can do, how we can solve all these problems. We have to think and we have to come forward with the better suggestion, better task, so that we can make our country to be a good place. Have a good day. Once again, welcome to you all on this 73rd Republic Day. And I hope so, this occasion will be a grand success, and it will prove that we are the Indian. Thank you very much. Thank you, sir. Vijay Vishwati Ranga Pyara, Jhanda Uncha Rahe Hamara. The tricolor flutters majestically. The three colors on our national flag, saffron, white and green, symbolizes sacrifice of the nations who died fighting for it. And peace and prosperity that prevails in our nation reminds of our responsibility that we have towards our nation. With this note, I request our chief guest and other dignitaries, escorted by our principal, for flag hoisting. Please, sir.
करेंगे। सलामी जय। जैसे
मान शान जान है मेरी। थैंक यू द कोर ग्रुप। आदरणीय अध्यक्ष महोदय, उपाध्यक्ष, महासचिव एवं संयुक्त सचिव महोदय तथा हमारे प्रबंधन के सभी साथी, प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्या, प्रधानाध्यापक एवं उपस्थित हमारे सभी शिक्षक, शिक्षिकाएँ, अन्य कर्मचारी, सहयोगी, साथ ही आप सभी का 73वां गणतंत्र दिवस पर हार्दिक अभिनंदन एवं शुभकामनाएं। आप सभी ने मुझे मुख्य अतिथि बनाकर जो सम्मान दिया है, मैं उसका सदा आभारी व ऋणी रहूँगा। आज हम लोग 73वां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। गणतंत्र दिवस का शाब्दिक अर्थ जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है। हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानी ने अपने प्राणों की कुर्बानी देकर 15 अगस्त 1947 में भारत को आज़ाद कराया। उन्हीं स्वतंत्रता सेनानी के कारण आज हम आज़ादी के सांस ले रहे हैं। आज़ादी के बाद कई राजनीतिज्ञों एवं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अथक प्रयास के बाद 26 जनवरी सन 1950 को अपना संविधान बनाकर लागू किया गया था। उसी दिन से हम सब पूर्ण रूप से गणतंत्र हुए। हमारा देश आज निरंतर सभी क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, चाहे वह सड़क हो या शिक्षा, खेल, सामाजिकता, सांस्कृतिक, राजनीतिक क्षेत्र में अग्रसर हो रहा है। लेकिन आज विकास प्रगति में आतंकवाद, जातिवाद, नक्सलवाद, उग्रवाद, गरीबी, बेरोजगारी के कारण बहुत सी बाधाएं भी आ रही हैं। आज हमारा देश कोरोना जैसे महामारी से भी लड़ रहा है, लेकिन हमारे देश के महान वैज्ञानिकों के द्वारा कुछ ही दिनों में वैक्सीनेशन बना लेने के कारण आज हम इस विनाशकारी रोग से लड़कर आगे निकलने में कामयाब हुए हैं। एक साथ मिलकर अपने देश की बुराइयों को उखाड़ फेंकने में आइए आज हम लोग अपने देश, अपने स्कूल को एक सफल, विकसित और स्वच्छ देश व स्कूल बनाने के लिए शपथ लें। हमें अपने भारत देश की गरीबी, बेरोजगारी, अशिक्षा, ग्लोबल वार्मिंग, असमानता आदि जैसे चीज़ों को समझना होगा और उनका हल निकालना होगा। आओ करें प्रतिज्ञा हम सब इस पावन गणतंत्र दिवस पर, हमसे वह सभी आदर्शों को अपनाएंगे, नया समाज बनाएंगे। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। सर्वप्रथम सबका अभिनंदन। आदरणीय मुख्य अतिथि महोदय, माननीय महासचिव महोदय, सम्मानित सभी संयुक्त सचिव महोदय, विद्यालय प्रबंधकारिणी समिति के सभी सम्मानित सदस्यगण, प्रधानाचार्य, उप प्रधानाचार्य, हमारे पूर्व प्रधानाध्यापक एवं हमारे सभी साथी, सभी शिक्षक एवं शिक्षिकाएं, साथ ही सभी सहयोगी सहकर्मी वृंद, आंध्रा एसोसिएशन के इस प्रांगण में 73वें गणतंत्र दिवस पर आपका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन, स्वागत एवं शुभकामनाएं। आज मुझे धन्यवाद ज्ञापन का मौका मिला, इसके लिए भी आपको, प्रबंधन को बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद हम उस वीर सपूतों, उस वीर सेनानियों, उस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के परिवारों को भी धन्यवाद देना चाहेंगे, जिनकी वजह से इस तिरंगे झंडे के नीचे हम लोग आंध्रा एसोसिएशन में गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। उनको और उनके सभी जुड़े हुए परिवार के सदस्यों को भी धन्यवाद। कई वक्ताओं के द्वारा यह बताया गया कि आज
मेरा देश निरंतर गतिशील है, निरंतर विकसित विकासशील से विकसित के तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी समस्याएं हैं जो हमें आगे नहीं बढ़ने दे रही है। आइए हम लोग आज शपथ लें, हम लोग अशिक्षा, बेरोजगारी, नक्सलवाद, आतंकवाद, उग्रवाद जैसे चीजों को खत्म करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दें। यहां पर उपस्थित सभी लोगों का बारंबार धन्यवाद। माइक हमारे गार्ड महोदय और सभी जितने कर्मचारी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इसमें इस समारोह में शामिल होकर के इस गणतंत्र दिवस को संपन्न करने में अपना योगदान दिया, उनको भी बार बार धन्यवाद। आप सभी को यहाँ जलपान की व्यवस्था की गई है, कृपया जलपान रिफ्रेशमेंट लेकर के ही जाएंगे। फिर से आप सभी को इस समारोह में उपस्थित सभी लोगों को बार बार धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय आंध्रा एसोसिएशन। वतन पे जान इसार है, वतन के काम आएंगे हम, इस जमी को एक रोज आसमां बनाएंगे। मे द इंडियन ट्राइकलर ऑलवेज फ्लाई हाई, प्राउड टू बी एन इंडियन। Online students, those who are present over there, a very good morning to each and everyone. I wish you a happy Republic Day. We are celebrating today 73 Republic Day, and children, we are sending the link to you all. You enjoy the Republic Day celebration, and I would like to thank each and every teachers, those who have worked hard. And you people also watching this program, thank you so much. And especially I want to give the thanks from the core committee, Lakshman, Apurva and Pooja Gupta. Within 24 hours, they have done this work. And thank you so much, my dear children, my dear teachers, for this 73 Republic Day. Wish you all happy Republic Day. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you so much. जब तक मेरे शरीर में रक्त की आखिरी बूंद है, मैं झांसी की रक्षा करूंगी। मैं अपनी झांसी किसी को नहीं लेने दूंगी। हम लड़ेंगे ताकि आने वाली पीढ़ियां आजादी का उत्सव मनाए। फरोजी की तमन्ना वो हमारे दिल में देखना ये है, जो कितना बाजे कातिल में है, अभी से क्या बताएं, अब क्या हमारे दिल में है। प्रधानाचार्य जी, मेरे सभी शिक्षकगण और मेरे प्यारे सहपाठियों, आपको गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं अपने कुछ विचार व्यक्त करने के लिए उपस्थित हुई हूँ। जैसे कि आप सभी को विदित होगा, इस वर्ष भारत का 73वां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। आज मैं आपको गणतंत्र दिवस से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा करना चाहती हूँ। 26 जनवरी सन 1950 को देश का संविधान लागू किया गया था। उसी उपलक्ष में भारत देश के प्रत्येक नागरिक के द्वारा गणतंत्र दिवस को बड़े उत्साह और उमंग के साथ मनाया जाता है। गणतंत्र का अर्थ है जनता के द्वारा जनता के लिए शासन। 26 जनवरी 1950 को हमारा देश भारत को गणतंत्र देश के रूप में घोषित किया गया था। सभी भारतीय नागरिकों के द्वारा यह दिवस बिना भेदभाव के मनाया जाता है। हम सभी देशवासियों को भारत का नागरिक होने का गर्व है। समाज में हमारी अलग जाति, धर्म या कई अन्य चीज़ें हैं जो हमें अलग करती हैं, लेकिन इसकी एक व्यापक तस्वीर यह है कि हम सभी भारतीय हैं। सभी भारतीय के द्वारा एकजुट के रूप में गणतंत्र दिवस को मनाया जाता है।
हमारे देश को महान स्वतंत्रता सेनानियों के द्वारा जो अपने मेहनत और संघर्ष की आहुति दी गई थी, उसके कारण ही भारत का पुण्य स्वराम दिया गया और इसी देश पर पूर्व स्वतंत्रता दिलाया गया और इसी दिन हम पूर्ण रूप से संविधान हो गए थे। हर तरफ देखो लग रहा जय हिंद का नारा है, लिया तिरंगा हाथ में तेज झूम रहा आज सारा है। आओ कि आया है राष्ट्र पर्व, गणतंत्र हमारा है। नम माँ भारती तुझे दिया राष्ट्र पर्व हमारा है। अब मैं अपना शब्दों को यहीं पर विराम कर देना चाहती हूँ और सभी को भाषण सुनने के लिए तहे दिल से धन्यवाद कहना चाहती हूँ। जय हिंद। गुड मॉर्निंग रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, वाइस प्रिंसिपल मैम, टीचर्स, पेरेंट्स एंड ऑल माय डियर फ्रेंड्स। My name is Anushka Pandey. I wish you all a very happy Republic Day. Today is 26th January, the Republic Day of our country. This day is the national festival of our country. On this constitution into force of 26th January 1950, Republic Day is important to us as Independence Day. The Constitution of India is the supreme law of India. Our constitution is the largest written constitution. Dr. Baba Sahib Ambedkar is the father of our country constitution. Today is the great republic. Republic means our country whose leader is president, not a king or queen. This would have not been possible if our freedom fighters had not made numerous sacrifices of independence of our country. I am proud that I am an Indian and I love my India. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you. उन्हें हम झांसी की रानी भी बोलते हैं। उनका प्यार का नाम है मनु। वो उनका जन्म 19 नवंबर में हुआ। वो तीरबाजी में तलवारबाजी में घुड़सवारी में आगे थी। रानी लक्ष्मीबाई उन्हें अंग्रेजों से आखिरी दम तक लड़ाई की। ना पूछो जमाने से कि क्या हमारी कहानी है। हमारी पहचान तो बस इतनी है कि हम सब हिंदू। ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। ट्रिस्ट विद डेस्टिनी वाज एन इंग्लिश लैंग्वेज स्पीच डिलीवर्ड बाय जवाहरलाल नेहरू, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, टू द इंडिया कॉन्स्टिट्यूट असेंबली इन द पार्लियामेंट ऑन द ईव ऑफ इंडियाज इंडिपेंडेंस टुवर्ड्स मिडनाइट ऑन 14 अगस्त 1947। गुड मॉर्निंग एवरीवन, माय नेम इज रितिक कुमार। टुडे इज 26th जनवरी। इट फर्स्ट आई वाज You all a very happy Republic Day. हम भारत के बच्चे हैं, आगे बढ़ते जाएंगे। हम भारत के बच्चे हैं, आगे बढ़ते जाएंगे। आए सो तूफान सामने, लोग नाम को पाएगा। हमें न समझो लल्ले मुंडे, हम साहस के पुतले हैं। जो हमसे टक्कर लेगा हम उसको सबक सिखाएंगे। हम भारत के बच्चे हैं, आगे बढ़ते जाएंगे। हम भारत के बच्चे हैं, आगे बढ़ते जाएंगे। जय हिंद, जय भारत। जन गण मन अधिनायक जय रे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात और हाथा त्रावण उत्तर मंगा, इन हिमाचल यमुना गंगा उज्जल जलादि तरंगा। तब शुभ नाम जागे, तब शुभ किसे मांगे, गाए तब जय गाता। जन गण मंगल दायक जय है भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। धन्यवाद।
ना पूछो जमाने से कि क्या हमारी कहानी है, हमारी पहचान तो बस इतनी है कि हम सब हिंदुस्तान। आई एम प्लेइंग द रोल ऑफ सावित्री बाई फूले। सी सेड वी बिकम एनिमल्स विदाउट एजुकेशन, सिट आइडल नो मोर गो गेट एजुकेशन एंड मिस्ट्री ऑफ ऑप्रेस्ड एंड टॉर्चर। मेरा नाम लक्ष्मीबाई है, मैं झांसी की रानी हूँ। चमक उठे सन सन तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेलो हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी। खूब बड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आप सभी को मेरी तरफ से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद। जब आंख खुले तो धरती हिंदुस्तान की हो, जब आंख बंद हो तो यादें हिंदुस्तान की हो। हम मर भी जाएं तो कोई गम नहीं, हम मर भी जाएं तो कोई गम नहीं, लेकिन मरते वक्त भी मिट्टी हिंदुस्तान की हो।